हेलो टेंथ क्लास, हाउ आर यू? कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सभी अच्छे हैं। इन द लास्ट वीडियो वी डिस्कस अबाउट चैप्टर 8, हाइट एंड डिस्टेंस कंटिन्यू था। नाउ इन द लास्ट वीडियो वी डिस्कस अबाउट एग्जांपल नंबर 7 एंड एग्जांपल नंबर 8। क्वेश्चन नंबर 28 इज सिमिलर एज एग्जांपल नंबर 8, वेयर वी यूज अल्फा। Alpha here is alpha is 30 degree. Where we use beta, here beta is 60 degree. And the question is totally same. Question is totally same. Now we discuss about in this question number 24. Let's see. The angle of elevation of a cloud from a point 20 meter above a lamp. The angle of an elevation of a cloud from a point 20 meter above a lamp. 20 meter above a lamp. Its height is A, point A. Above a lamp, angle of elevation of a cloud, cloud A, angle of elevation is 30. डिग्री। क्लाउड के लिए एंगल ऑफ एलिवेशन कितना है? 30 डिग्री। क्लियर? इट्स एच। क्लियर? द एंगल ऑफ डिप्लेशन ऑफ इट डिफ्लेक्शन फ्रॉम द पॉइंट ए 60 डिग्री। पॉइंट ए से वाटर में डिफ्लेक्शन आपका कितना बन रहा है? 60 डिग्री। एंगल कितना है? 60 डिग्री। एंगल इज 60 डिग्री। जो 20 प्लस एच है उतना ही तो रिफ्लेक्शन बनेगा वाटर में। तो ये आ जाएगा 20 प्लस एच वाटर रिफ्लेक्शन। 20 प्लस एच वाटर रिफ्लेक्शन। क्लियर? अगेन एक लेग था, लेग से 20 मीटर अबाउट एक पॉइंट था। पॉइंट ए से क्लाउड का एंगल ऑफ एलिवेशन इज 30 डिग्री। एट एंगल ए से इसके रिफ्लेक्शन के अंदर जो वाटर ब्लैक था वहां आपका एंगल ऑफ डिफ्लेक्शन कितना था? 30 डिग्री। एंगल ऑफ डिफ्लेक्शन सॉरी, और जो रिफ्लेक्शन था वो टोटली होगा बेटा 20 प्लस एच। क्लियर? नाउ ए बी पी क्यू, ए बी यहां डी, यहां बी डी सी पी सी P and it's clear. Find the height of the distance of the cloud point A. What we found? अपने को क्या find out करना है? अपने को find out करना है AP. अपने को क्या find out करना है? AP कि angle of elevation ये और यहाँ से यहाँ तक का जो distance है वो आपका कितना है? इसको मैं लेता हूँ x. इसको मैंने कितना ले लिया? x. Now language आप लोग लिख लेंगे. Clear? Now we are going through questions. P A Q, triangle P A Q. In writing the triangle P A Q, tan theta is perpendicular upon base. What is the tan theta? Tan theta is perpendicular upon base. Clear? Tan theta's value is 30 degree and P value is PQ and B value is AQ. 30 value 1 upon root 3, PQ value which AQ को इस बार AQ ही रखते हैं, cross multiple करने पे AQ is root 3H. Right. AQ is root 3H. Now we are going to ACQ. A Q C similar tan theta is equal to P upon V. We know that angle के opposite side में जो angle के front में जो होता है वो आपका क्या होता है? Perpendicular. तो perpendicular is Q C और base is A Q. Theta's value is 60.
थीटा इज 30, क्यूसी वैल्यू लीजिए 20 प्लस एच प्लस 20, 20 प्लस एच प्लस 20 क्लियर है। क्वेश्चन ऑफ कर दे रहा हूं, एक्यू वैल्यू इज √3h, पुट दिस वैल्यू इन इक्वेशन सेकंड, रूट थ्री मल्टीप्लाई बाय रूट थ्री एच इज इक्वल में 40 प्लस एच, सो 3h, ये कितना है माइनस का 40, 2h इज इक्वल टू 40, सो एच वैल्यू इज 20। व्हाट इज द वैल्यू ऑफ एच? एच वैल्यू इज 20, h value is 20. What is the value of h? So h value is 20. Now here in triangle ABQ, we know perpendicular hypotenuse relation is shown in sine. Which function? Sine function. Sine theta is p upon h. Theta value is sine 30. P value is h और h value is 20. h hypotenuse is x. Sin 30 value is half, 20 upon x. So x value is 40. What is the value of x? So x value is 40. Now discuss again. In a lab, 20 meter above is elevation of angle with cloud is 30 degree. Then at the same point, the deflection of cloud and height, mag deflection in a lab is 20 plus h, and mag angle of depression is 60 degree at a point A. In the triangle PAPQ, we use P upon B. In the same triangle, ACQ, we use P upon B. So value which AQ is √3h, put this value in equation second. √3 is multiplied by √3h, is 3h, x change the position, it's minus h, 2h is equal to 40, then h value is 20. Now find out the value of x for h relation. We are going to sin theta is p upon h, p value is 20x, it means hypotenuse is x, sin 30 value half, cross multiplied, so x value is 40. I hope आप लोगों को ये अच्छे से समझ में आया है। Now we are going through question number 22. Let's discuss about question number 22. Question number 22 is: from a point on the beach across a river, the angle of declination of the banks on opposite side of the river are 30 degree and 45. Respectively, if the is at 4 meter height, if the bridge is at the height 4 meter from the bank, find the width of the river. We find out the width of the river. Firstly, we discuss about it's a river. Make a bridge only. At any point on the bridge का मैंने एक ही point लिया है, ठीक है, from a point on the bridge, from a point on the beach, across the river, the angle of depression, opposite side, यहाँ भी और यहाँ भी opposite side, यहाँ से angle of depression आपको कितना दिखाई दे रहा है, 30 degree, और आपको angle of depression कितना दिखाई दे रहा है, ये 30, ये 30, ये 45, तो ये भी आप करते हैं 45 अगेन,
height 4, इसको आप दे दीजिए x, इसको आप दे दीजिए थीटा, अगेन आप दो को बढ़ा दे रहे हैं, एक लीवर की लीवर इज x plus y, विड्थ की लीवर की ये अपने को फाइंड आउट करना है। इसमें एक ब्रिज था, इट्स ए ब्रिज, ब्रिज के पॉइंट से एंगल ऑफ डिप्लेशन, अगर आप यहां देखो कि ये कोण है, देखते हैं एंगल ऑफ डिप्लेशन इज 45, ये 45 तो ये भी 45, इस पॉइंट पे खड़े होकर देखें तो ये एंगल 30 है, तो ये एंगल भी आपका कितना आएगा 30 डिग्री, ऑब्वियसली ये 30 है तो ये भी आपका एंगल कितना आएगा 30 डिग्री। क्लियर, मैंने इसको ऐसे लिया, मैंने इसको क्या लिया y, a b c, a b c, सेम थिंग, फाइंड आउट द विड्थ ऑफ द रिवर, व्हाट इज वी फाइंड आउट, वी फाइंड आउट x plus y, what is find out the value of x and y value, let's see, in right angle triangle, in right angle triangle, in right angle triangle a b a d c d b, main yahan middle mein jaise maine likha a d g, here d is here D is angle 90, clear? Tan theta, this tan theta we know, P upon B, theta's value is 45, P value 4, B value X, what is the, for tan 45 value, tan 45 value is 1, so what is the value of X, X value is 45. In right angle triangle, ADC, ADC, tan theta is P upon B, theta's value is 30 degree and B value is 4 and B value is base value y, tan theta is 1 upon root 3 over root y, then cross multiple is y value is 4 root 3, what is the value of y, 4 root 3, I hope it's clear. Now we are going through, we find out the value of x plus y. X plus y is width of the river. X plus y is width of the river. Value of x is 4 plus 4 root 3. 4 is common, 1 plus 4 root 3. 4, 1 plus 1.732. 4 multiplied 2.732. 8, 12, 1, 9. तो आंसर इज 10.928, आंसर इज 10.928, अगेन वी शो डाउन दिस क्वेश्चन, क्लियर, एक रिवर था बेटा, उसके अपोजिट साइड में एंगल ऑफ डिप्रेशन ब्रिज के पॉइंट से 45 30 डिग्री, इन दिस ट्रायंगल वी यूज 10, इन दिस ट्रायंगल आल्सो वी यूज 10 थीटा, सो वी फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ x एंड y एंड पुट द फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ द रिवर and give us total value is x plus y, what is the value of river, 10.928, clear, what is the value of 10.928, suppose that this question are involved in optional questions, further आप मान लीजिए कि आप आगे जाते हैं 11 12 में कोई competition fight करते हैं तो वहां 10.928 ना हो तो आपको वहां आप कौन सा आंसर है जिसे बताएंगे तो वहां आपको एक आंसर मिलेगा 11 11 meter. What is the width of the river is 11 meter. Then click and your answer is right. 11.9. I hope it's clear. Now we are going to the question number 23. Okay, let's see. A man. Question is a man on the back. Opposite is 10 meter above water level of observe that the angle of elevation of the top of him is 360 degree and the angle of depression of the base is 30 degree then find the distance of the hill from the sea and height of the hill now angle of depression is 60 degree a man on the deck of the sea is 10 meter सी मूविंग अबाउ वाटर लेवल एक वाटर लेवल था उससे ऊपर 10 मीटर था क्लियर ही ऑब्जर्व दैट द एंगल ऑफ एलिवेशन
रेशियो का टॉप ऑफ पेनिन, ये टॉप ऑफ पेनिन है, वो लड़का इस डैम पे यहां पे खड़ा है, एंगल ऑफ एलिवेशन उसको कितना दिखाई दे रहा है, 60 डिग्री दिखाई दे रहा है। ये डैम जिसको आप लिख रहे हैं, एंड द एंगल ऑफ डिप्लेशन ऑफ द बेस इज 30 डिग्री। इसकी लिमिट क्या है, सेम पॉइंट से बिल किसकी बात कर रहा है, वो किसकी बात कर रहा है, हिल की, हिल पे जो एंगल ऑफ डिप्लेशन होगा इसके फुट पे होगा, बेस इसके बेस मतलब देखिए यहां एंगल ऑफ डिप्लेशन ऑफ द बेस इज 30 डिग्री, मींस किसकी बात हुई, हिल की, ये हिल के बेस की बात हुई, हिल के बीच में कितना है टैंक, सो इट्स 30 डिग्री then it's also 30 degree. Why? Because it's alternate angle. Why? Because it's alternate angle. Then A, B, C, D, and E. It's clear. What we find? We find out the extra value of the hill and we find out the value of AB. What is the value of AB and what is the value of B? दोनों के बीच की डिस्टेंस भी फाइंड आउट करनी है, ये x है तो ये भी क्या हो जाएगा, x हो जाएगा y, बिकॉज़ सेम होगा। चलिए नाउ इन राइट एंगल ट्रायंगल ए बी सी, tan थीटा p / b, tan 60 h / x, tan 60 h / x, tan 60 वैल्यू 3 h / x, so root 3x is equal to h, it's clear h upon x in right angle triangle. Ab now we are going through a e d, same tan theta p / b, value is tan theta h / tan / x, tan / x, tan 30 values 1 / root 3 tan / x, x is equal to tan root 3, what is the value of x, x value is tan root 3. Now put this value in equation first, so we find out the value of x, so root 3x, so x value is tan root 3 equal to x, tan मतलब root 3 को root 3 से multiply करने पे आपके पास 3 आएगा, is 30 is x, what is the value of h, h value is 30, it's a total height of hill, tan plus 30 is equal to x value is 10 root 3 and height is 40. Now we discuss again. The man of the day, एक बैंक पे एक आदमी खड़ा था, ठीक है? उसके सामने फ्रंट में हिल था, उसके ऊपर की तरफ देख रहा था, एंगल ऑफ एलिवेशन 60 डिग्री। वहीं से अगर वो नीचे बेस की तरफ देखता है, एंगल ऑफ डिप्रेशन बनेगा। ऑब्वियसली ये 30 डिग्री भी कितना हो गया, 30। फिर मैंने क्या करा, 10, h की वैल्यू, x की वैल्यू फाइंड आउट करी, x की वैल्यू इक्वेशन फर्स्ट में पुट करी, सो h की वैल्यू इज 30, तो टोटल हाइट 10 प्लस h था, तो 10 प्लस 30 इज 40 डिग्री, तो हाइट ऑफ द हिल आपके पास कितना निकल गया यहां, 40 डिग्री, एंड हिल फ्रॉम द सी और डिस्टेंस आपके पास कितना निकल गया है, 10 डिग्री। अगर आपसे वो आगे आप आगे सॉल्व करना चाहते हैं, तो 10 मल्टीप्लाई बाय 1.732, इट्स आंसर इज 17.32, इट्स आंसर इज 17.32। I hope it's clear. Clear? Now we discuss about question number 24. What is the question? Is question number 24. Let's see what is the question number 24. Question number 24 is a vertical straight line 12 meter high is broken. Find out the thing and 12. It's broken by strong wind in such a way that it touches the ground.
सपोज दैट ये यहां से घूम के इस तरीके से और ग्राउंड को टच कर रहा है, मैक्स एंगल 60 डिग्री विद द ग्राउंड, और ग्राउंड के साथ कितना डिग्री का एंगल बना रहा है 60 डिग्री, ग्राउंड के साथ कितना डिग्री का एंगल बना रहा है 60 डिग्री का, ठीक है। फाइंड एट व्हाट हाइट फ्रॉम द ग्राउंड डिड द ट्री ग्रो, मतलब आपको ये हाइट बतानी है कि जहां से जो ट्री था डाउन ब्रेक डाउन हुआ था। लेंथ इसको अगर अपन एच से लेते हैं ये कितना होगा, एच ये कितना होगा 12 माइनस एच, टोटल में से एच माइनस करेंगे तभी तो ये निकल के आएगा, सो इट्स 12 माइनस एच। नाउ ए बी सी डी इट्स 12 माइनस एच, पी एंड एच रिलेशन वेयर वी सी पी एंड एच रिलेशन इन साइन थीटा सॉरी इन राइट एंगल ट्रायंगल, in right angle triangle A B C sin theta is P upon H, theta value is 60 degree, P is 12 minus H, hypotenuse is H, root 3 upon 2 is 12 minus H upon H multiply by root 3 h equal 2 multiply by 12 minus h, sin 60 की value root 3 h clear, now root 3 h equal 24 minus 2 h, change the position of 2 h so it become root 3 h plus 2 h equal to 24, h common the value is root 3 plus 2 is 24, root 3 plus 2 is 24, so अब अपन इस क्वेश्चन को डिफरेंट डिफरेंट मेथड से सॉल्व आउट करेंगे, अब अपन इस क्वेश्चन को जो होगा डिफरेंट डिफरेंट मेथड से सॉल्व आउट करेंगे, मैं आपको सेम क्वेश्चन जो है मैंने आपको डायग्राम समझा दिया, ए वर्टिकल स्ट्रेट लाइन था यहां से शुरू किया यहां से गोइंग डाउन हो गया इस तरीके से आ गया 30 डिग्री एंगल 60, पहले पर ये एच किया तो ये भी कितना होगा एच, फिर अपने साइन का इक्वेशन आ गया क्लियर। अब मैं आपको यहां से इसे टू टाइप से शॉर्ट आउट करना बताऊंगा कि अपन इसे टू से थ्री टाइप से कैसे शॉर्ट आउट कर सकते हैं, देखिए मैं बोर्ड पर कर देखिए सी मेथड के इसलिए बता रहा हूं आपको, क्योंकि एग्जाम में आपको टाइम लगेगा एक्सप्रेशन को शॉर्ट आउट करने में, वो आपको कम से कम टाइम लगता है, इसीलिए मैं आपको बताऊंगा इस तरीके से बता रहा हूं। देखिए अब इसको सॉल्व करने का मेथड देखिए, आप क्या करेंगे यहां रूट थ्री की वैल्यू आपको पेपर में दी गई है या आपको पता होनी चाहिए 24 एक्स मल्टीप्लाई 3.73 इस 24 एच इक्वल टू 24 अपॉन 3.73, आप इसमें सब जैसे डिवाइड करेंगे तो आपके पास आएगा 6.43। ऑब्वियसली मेरा शॉर्ट आउट क्या होगा तो मुझे पता है कि इसका आंसर क्या आएगा 6.43। सो अब आप क्या करेंगे 12 माइनस h 12 माइनस 6.4308 सो आपके पास क्या आएगा 5. तब आपके पास आएगा 2 9 9 3 6, ठीक है तो अब आपके पास आएगा 5.569। ये आपकी हाइट निकल के आएगी कि यहां से ये ट्री जो था आपके पास एच निकल के आ गया, आपने जैसे 12 माइनस एच करा तो आपके पास बीसी की वैल्यू आ गई 5.569। अब आपने ये सिखाया था एक तो मेथड ये रहा, आप इसे शॉर्ट आउट करेंगे या डिवाइड करेंगे शॉर्ट आउट शॉर्ट आउट। अब देखिए दूसरा मेथड, हम आपको दूसरा मेथड बता रहा h equal to 24 root 3 plus 2। मैंने आपको इस कंडीशन में एक चीज सिखाई थी रैशनलाइजेशन करना, क्या रैशनलाइजेशन कर दीजिए इसका root 3 plus 2 multiply by root 3 minus 2 and root 3 minus 2। नीचे a plus b a minus b क्या होता है a square minus b square root 3 square minus 2 square।
ठीक है, इसमें आप एक छोटी सी चीज करेंगे, जब ये करेंगे तो इसमें क्या रहता है, ऐसे हमें जान सकते माइनस का रहा है, तो इधर क्या रहता है, जो ग्रेट वैल्यू होती है उसको पहले लिखते हैं, और जो जिसकी वैल्यू कम होती है रूट थ्री क्या होता है 1.732, जो टू से क्या है लेस है, इससे टू को पहले लिखेंगे, इसको बाद में लिखेंगे, टू माइनस रूट थ्री एंड टू माइनस रूट थ्री। नीचे ए प्लस बी ए माइनस बी क्या होता है, ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर टू माइनस रूट थ्री का स्क्वायर, ऊपर 24 2 माइनस 1.72, आंसर इज 2 माइनस 1.732, क्लियर। नीचे देखिए 2 का स्क्वायर 4, 24 में से आप 2 माइनस 1.732 माइनस करेंगे, नीचे 2 का स्क्वायर 4 रूट 3 का स्क्वायर, तो नीचे कितना आया 24 मल्टीप्लाई बाय, इसको आपको किससे मल्टीप्लाई करना है 0 पॉइंट, ठीक है, 2 में से 1.368 माइनस 732 माइनस करेंगे तो कितना आएगा 268। जैसे ही आप 24 को 0.268 से मल्टीप्लाई कर रहे होंगे तो आपके पास आंसर निकल के आएगा 6.4308। चलिए मल्टीप्लाई करके देखते हैं 268 24। आप सिंगल डिजिट से करना चाहें, सिंगल डिजिट से कर दीजिए 32, 24 32 इज 3, क्लियर, इट्स 2 3 4 6, क्लियर 6.43। अगर टू पॉइंट्स तक बात हो 6.43 6.43, क्लियर, इट्स सेकंड, आई होप इट्स क्लियर। नाउ हाँ, 6.43 6.43 आप माइनस करेंगे तो आपके बुक में आंसर होगा 5.569। सो बोथ आर मेथड आर सेम, आपको जो अच्छा लगे आप उससे शॉर्ट आउट कर सकते हैं। एक्स ले लिया है 6.43 6.43। नाउ वी आर गोइंग टू, अब इसको अपन सॉल्व शॉर्ट आउट करते हैं एक अलग मेथड से। व्हाट इज द अलग मेथड, देखो इस अलग मेथड कौन सा हो गया, ठीक है, डिफरेंट मेथड कौन सा हो गया वो देखो। इस बार मैं क्या करता हूं, इसको तो ले लेता हूं और इसको ले लेता हूं 12 मिनट, तो ये भी कितना हो जाएगा 12 माइनस एच, एच अपॉन 12 माइनस एच, एच अपॉन 12 माइनस एच, रूट 3 अपॉन 2 इक्वल टू एच, 12 माइनस एच मल्टीप्लाई करते हैं, इट्स मल्टीप्लाई करेंगे रूट 3, 12 माइनस एच, 12 माइनस एच इक्वल टू 2 एच, इसको शॉर्ट आउट करेंगे तो 12 3 माइनस 2 3 h इक्वल 2 h, ठीक क्लियर। अब आप क्या करेंगे 2 h रूट थ्री मिला के किसका हो जाएगा प्लस का इक्वल टू 12 √3, इसको आप एच को मैं लेंगे तो क्या आएगा 2 + √3 इक्वल टू 12 √3, क्लियर। रेस्ट एडिशन कर दीजिए 12 √3 2 + √3, अब आप क्या कर लेंगे रेस्ट एडिशन कर लेंगे 12 √3 2 + √3 मल्टीप्लाई 2 - √3 एंड 2 - √3, नीचे कितना आया 1, अभी मैंने आपको सिखाया था, अब इसको शॉर्ट आउट करना है 12, इसको शॉर्ट आउट करने के लिए देखिए 1.732 मल्टीप्लाई 2 वैल्यू 2 माइनस रूट 3 वैल्यू 1.732, 12 मल्टीप्लाई 1.732 मल्टीप्लाई 0.26, सो आपका आंसर आएगा 5.569, आपका आंसर आएगा 5.569। सो बहुत से मेथड हैं जिनसे आप कैलकुलेशन के जिनसे आप इसे शॉर्ट आउट कर सकते हैं। नाउ मैंने देखिए ये x लिया के लिए ऊपर वाला था 12 माइनस h, ये 12 माइनस h तो ये भी कितना होगा 12 माइनस h, आई होप फिर मैंने sin थीटा p / q
मैंने आपको स्पेल क्वेश्चन शॉर्ट आउट के अलग अलग मेथड बताए, इस क्वेश्चन को शॉर्ट आउट करने के अलग अलग मेथड बताए, आप इसे शॉर्ट आउट कीजिएगा और होम फेयर नोटबुक में होमवर्क कीजिएगा। पेंडिंग क्वेश्चन जो है अपने वो अपन अपने नेक्स्ट वीडियो में जो है कंटिन्यू करेंगे। हैव ए गुड डे। इट्स क्लियर।